मिंकू का स्कूल जाने का सफर। घने हरे भरे जिंगोला जंगल के बीच, जहाँ पेड़ अपनी फुसफुसाहटों में राज छुपाते थे और धूप पत्तों पर नाचती थी, वहाँ रहता था एक नन्हा बंदर मिंकू। बच्चा बंदर मिंकू हर सुबह आंखों में चमक लेकर उठता था। उसे स्कूल बहुत पसंद था, उसकी किताबें, उसके दोस्त और वो बड़ा पीपल का पेड़ जिसके नीचे कक्षा लगती थी। लेकिन स्कूल पहुंचना कोई आसान काम नहीं था। लीफी स्कूल पहुंचने के लिए मिंकू को ऊंचे पेड़ों से झूलना पड़ता, फिर चढ़नी पड़ती थी खड़ी तुम्बा पहाड़ी, फिर पार करनी होती थी गरजती गुरगुला नदी और आखिर में गुजरना होता था विस्पर वैली से, जो कि जंगल के ताकतवर शेर रैम्बो का इलाका था। अब रैम्बो को अपनी गुफा के पास शोर बिल्कुल पसंद नहीं था, तो जब भी वो मिंकू को स्कूल के गाने गाते सुनता, वो एक जोरदार गर्जना करता, रोर, जो पूरे जंगल में गूंज उठती। बेचारा मिंकू डर के मारे थरथरा उठता और चट्टानों के पीछे छिप जाता। एक दिन मिंकू नदी किनारे बैठा रो रहा था। तभी एक रंग बिरंगा तोता चिरपी फड़फड़ाता हुआ नीचे उतरा, हमेशा की तरह चुलबुला और हंसमुख। उसने पूछा, क्या हुआ दोस्त, ऐसे उदास क्यों हो? मिंकू ने सुबकते हुए कहा, मुझे रैम्बो से डर लगता है, वो बहुत जोर से दहाड़ता है। मैं स्कूल जाना बंद नहीं करना चाहता, लेकिन अकेले विस्पर वैली पार नहीं कर सकता। तभी जमीन थरथराई, भारी कदमों की आवाज सुनाई दी। वो थे जंगल के बुद्धिमान और दयालु रक्षक बैम्बो हाथी। बैम्बो ने प्यार से कहा, नन्हे दोस्त, कोई भी दहाड़ तुम्हारे सपनों को नहीं रोक सकती। कल से मैं तुम्हें अपनी पीठ पर स्कूल छोड़ने जाऊंगा। मिंकू की आंखें चमक उठी। सच में? बैम्बो हंसते हुए बोला, बिल्कुल, और अगर रैम्बो दहाड़ा तो मैं उससे भी जोर से अपनी सूंड से तुरही बजाऊंगा। अगली सुबह जैसे ही सूरज तुम्बा पहाड़ी के पीछे से निकला, मिंकू बच्चा बंदर बैम्बो की चौड़ी पीठ पर चढ़ गया। वो तितलियों के बीच से गुजरे, हवा में लहलाती घास के पास से, और पार किया जिपी गिलहरी का रस्सी वाला पुल जो गुरगुला नदी के ऊपर था। लेकिन जब वे विस्पर वाली पहुंचे, रैम्बो पहले से उनका इंतजार कर रहा था। रैम्बो की गरजती आवाज, कौन है जो फिर मेरी घाटी पार कर रहा है? लेकिन बैम्बू नहीं रुका। उसने शांति से कहा, हम तुम्हें परेशान करने नहीं आए रैम्बो, हम तो बस नन्हों को समझदार बनाने जा रहे हैं। रैम्बो ने मिंकू को देखा, जो बैम्बू के कान के पीछे से झांक रहा था। तुम्हें स्कूल इतना पसंद है? मिंकू ने सिर हिलाया। हाँ, मैं एक दिन जंगल का शिक्षक बनना चाहता हूँ। कुछ पल के लिए रैम्बो चुप रहा, फिर उसने धीरे से मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है छोटे, जाओ, बस मेरी गुफा के पास धीरे गाना। उस दिन के बाद रैम्बो ने मिंकू पर कभी नहीं दहाड़ा, बल्कि वो हर दिन वैली में चुपचाप खड़ा रहता, ताकि मिंकू ने स्कूल में क्या सीखा वो सुन सके। जंगल में बदलाव आने लगा। बैम्बू बना जंगल का स्कूल बस हाथी, चिरपी तोता बना स्कूल की घंटी, जिपी गिलहरी ने और पुल बनाए, और रैम्बो, उसे भी स्कूल की कहानियां सुनना अच्छा लगने लगा। हर शाम जैसे ही सूरज पेड़ों के पीछे डूबता, मिंकू बच्चा बंदर स्कूल की बातें सुनाता और सारे जंगल के जानवर उसके चारों ओर इकट्ठा हो जाते। और इस तरह जिंगोला जंगल हमेशा के लिए बदल गया। डर ने दोस्ती की जगह ले ली, गर्जन कहानियों में बदल गई, और एक छोटे बंदर की हिम्मत ने पूरे जंगल को रोशन कर दिया। कहानी की सीख, कोई डर इतना बड़ा नहीं जब तुम्हारे साथ दोस्त हों जो तुम्हारे सपनों पर विश्वास करते हों।